नमस्कार, मैं बदनसीब शायर कवि धर्मेंद्र कुमार कश्यप टीआरडी में उपस्थित समस्त दर्शक और श्रोतागण को हार्दिक स्वागत करता हूँ। सबसे पहला कविता मैं अपने माँ के लिए समर्पित करूँगा। कविता का शीर्षक, आखिर इस जिंदगी में हमने क्या देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, सब कुछ बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम स्नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। कि आपकी गुमशुदगी चेहरे को बदलते हुए देखा है माँ, आपकी गुमशुदगी चेहरे को मुस्कुराते हुए, मुस्कुराते हुए चेहरे को हंसते हुए, और हंसते हुए चेहरे का रंग रूप फिर से बदलते हुए देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम स्नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। ये पेड़ के पत्तियों को इसी पेड़ से झड़कर बिखरते हुए देखा है माँ। एक लड़का को एक लड़की का पीछा करते हुए देखा है माँ, उसी लड़की को उस लड़का का पीछा करते हुए देखा है माँ। दोनों में प्यार मोहब्बत ना होने के बावजूद भी प्यार पाने के लालच में दो पल झूठा नाटक करते हुए देखा है माँ। वादा तो किए लेकिन अपने वादा से मुकरते हुए देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम से नेको कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। कि एक राही को देखकर मुझे ऐसा लगा, अजी एक राही को देखकर मुझे ऐसा लगा कि मैं उससे तेज नहीं चल पाऊंगा, लेकिन उस राही को खुद से पिछड़ते हुए देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, लेकिन आपकी प्रेम स्नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। एक शराबी को शराब से दूर रहते हुए देखा है माँ, पर शराब को उसी शराबी का पीछा करते हुए देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम स्नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। कुछ पराये ऐसे थे जिन्हें देखकर मुझे ऐसा लगा कि वो मेरे सगे हैं, पर उन परायों को अपने स्वार्थ के लिए बदलते हुए देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम स्नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। इस जिंदगी पर घमंड करने वाले इंसान को इसी जिंदगी के बगैर तड़प तड़प कर मरते हुए देखा है माँ। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम स्नेह को बदलते हुए नहीं देखा है माँ। एक रणभूमि में हारा हुआ इंसान को फिर से उठकर साहस के साथ लड़ते हुए देखा है। इस जिंदगी में हमने क्या नहीं देखा है माँ, सब कुछ देखा है माँ, सबको बदलते हुए देखा है माँ, पर आपकी प्रेम स्नेह को कहीं बदलते हुए नहीं देखा है माँ। अब शायरी पे आता हूँ। किस जिंदगी से मुझे अजी, इस जिंदगी से मुझे डर सा लगने लगा है, अजी इस जिंदगी से मुझे डर सा लगने लगा है, आपका पिघला हुआ दिल पत्थर सा लगने लगा है, अजी इस जिंदगी से मुझे डर सा लगने लगा है, आपका पिघला हुआ दिल पत्थर सा लगने लगा है। हम तो आपके एक तरफा प्यार में टूटे हुए गुमनाम आशिक है जनाब, क्योंकि अब मोहब्बत में जो देने वाले घर थे वो घर भी अब बेघर सा लगने लगा है। कि मोहब्बत हो या ना हो, अजी मोहब्बत हो या ना हो, उनसे दो प्यार भरी बात तो हो जाती थी, चाहत हो या ना हो, कम से कम कुछ हसीन मुलाकात तो हो जाती थी। कि दो पल हंसकर आपसे, अजी दो पल हंसकर आपसे प्यार भरे बात क्या हो गई, अजी कुछ पल हंसकर आपसे प्यार भरी दो बात क्या हो गई, जैसे लगा इस दिल को यकीनन प्यार हो गया, और कुछ घड़ी आंखें नम क्या हुई, जैसे रोशन के बिना अंधकार हो गया, अब प्यार मोहब्बत रिश्ते नाते कस्मे वादे फरेब सा लगने लगा है, क्योंकि एक लड़की के चक्कर में अपना जिंदगी बेकार हो गया, अपना जिंदगी बेकार हो गया। एक गजल प्लीज। कि खुदा से दुआएं अक्सर, अजी खुदा से दुआएं अक्सर हमारी उस महबूबा के लिए खास होता, अजी खुदा से दुआएं अक्सर हमारी उस महबूबा के लिए खास होता, काश आसमां से चलकर जब खुदा खुद मेरे नजरों के पास होता, और आज आशिकी के इम्तिहान लेकर पल पल उन्हें एहसास होता, काश आसमां से चलकर जब खुदा खुद मेरे नजरों के पास होता। ठीक है। कि ना जाने आज तक कितने फिदा, अजी कि ना जाने आज तक कितने फिदा तेरी हुस्न भरी जिस्म के प्रति, अजी कि ना जाने आज तक कितने फिदा तेरी हुस्न भरी जिस्म के प्रति, रिश्तों में दरार लाने के लिए, अजी मैं फिदा तेरी नफरत के प्रति, तेरे अहंकार को मिटाने के लिए। कि शायद तुझे स्मरण नहीं, अजी शायद तुझे स्मरण नहीं कितने शख्स आकर्षित हुए, कि शायद तुझे स्मरण नहीं कितने शख्स आकर्षित हुए, कुछ फिदा तेरे हुस्न पर तो कुछ यूं ही भयभीत हुए, भयभीत कहे तो डरना,
स्वाभाविक प्रेमी हम तेरे, अजी स्वाभाविक प्रेमी हम तेरे। स्वाभाविक प्रेमी का मतलब होता है देयर आर टू टाइप्स ऑफ ब्यूटी, नंबर वन एक्सटर्नल ब्यूटी और नंबर टू इंटरनल ब्यूटी। कुछ लोग एक्सटर्नल ब्यूटी से प्रभावित होते हैं, कुछ लोग बेचारी के व्यवहार से प्रभावित होते हैं। तो स्वाभाविक प्रेमी हम तेरे, नालायक जमाने के लिए शिद्दत से चाहा तुझे, नैनों के प्यास बुझाने के लिए। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।